अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज काफ़ी दिनों बाद लव बर्ड्स के केजेस के पास आया था। मैंने कहा दोस्तों के लिए वीडियो बना लूं। तो लव बर्ड्स सीज़न ऑफ हो गया ब्रीडिंग का। आप देख सकते हैं कि जो है लव बर्ड्स फ़िलहाल तो मार्केट डाउन है, रेट डाउन है। ये सारे जो हैं परिंदे महंगे वाले हैं जो हमें बताया गया था, जिस तरह हमने लिए थे क्रीमनो, डेकिनो, मिस्ट्री डीएफ, उसके मैक्सिमम बच्चे हैं। तो ये सारे परिंदे हैं, अगर किसी भाई को चाहिए तो कांटेक्ट कर सकता है। तो ये पेस्टेलिनो और अल्बाइनो का पेयर है। तो इस तरह से यूएस से पहले तो महंगे थे, लेकिन अब इनकी मार्केट फ़िलहाल डाउन जा रही है। उम्मीद है आने वाले कुछ दिनों में ठीक हो जाएगी। ये भी मिस्टी के 2 बच्चे थे मेरे पास, ब्रीडर पेयर थे। अच्छा रिज़ल्ट दिया इन्होंने भी। और ये पार ब्लू ऑफलाइन है। ये जो है पार ब्लू और अल्बाइनो का पेयर है। अच्छा पेयर है माशाल्लाह ये भी। तो अगर किसी भी दोस्त को कोई भी परिंदा चाहिए तो कांटेक्ट कर सकता है।